हट जाओ प्लीज। कुछ याद आया? जब तुमने पिछली बार डिस्ट्रॉयर भेजा था तब हमने इसके नमूने पर काम शुरू किया था। मैं भी नहीं जानता कि क्या कर सकता है। देखना चाहते हो? सॉरी बॉस, चूहा बिल से भाग गया। बस जागते रहना। पर मेरी मौत अवेंजर्स की प्रेरणा की वजह बनती है तो यही। शायद वो तुम्हारा ऑटोग्राफ नहीं ले पाए।